एमडी बर्ड एनिमल की तरफ से सब ग्रुप वालों को अस्सलाम वालेकुम, उस्ताद खलीफाओं को। आज हम कसाबपुरे में उस्ताद अख्तर और उस्ताद चिरागुद्दीन की दौड़ देखने यहाँ पर आए हुए हैं। ये उस्ताद अख्तर वाला कबूतर खुल चुका है। हेलो हेलो, हाँ जी, मैं अभी कसाबपुरे में आ रहा हूँ। ये उस्ताद अख्तर वाला कबूतर। ये गया जी बन के। 111 कबूतर की दौड़ 14 जनवरी कसाबपुरा। रुकने के मूड में तो नहीं है जिस तरह जा रही है, एक ही है, जिस तरह जा रही है रुकने के मूड में नहीं है भाई कबूतर तो गया। ये कबूतर चला गया, उस्ताद अख्तर वाला कबूतर ये चला गया, बिल्कुल सीधा, बिल्कुल सीधा गया। ये 22 शकील की छत का कबूतर है, उस्ताद अख्तर अपने हाथ से उड़ा रहा है। ये कबूतर जाता है बिल्कुल गारत हो गया कबूतर यहाँ से। अब देख तो कहाँ जी आया उधर, ये आ गया, उधर से आ गया, ये आ रहा है साथ से आ रहा उधर, ये आ गया। ये वाला भाई, ये वाला ना, ये वाला, हाँ ये आ रहा है उधर। इधर मैं उंगली खाऊंगा ना, उंगली का इशारा करूँगा पीछे तीन की है, नजर नहीं आया, धुन इतनी हो रही है इस वजह से कबूतर दिख नहीं रहा आगे जाके। सारे छत पे हाँ हाँ हाँ, ये सब ये जितनी पब्लिक खड़ी हुई है, जितनी भी देखो ये पब्लिक खड़ी हुई, ये वो खड़ी पब्लिक, मेरा उसी उड़ी के देखो ना, वो पब्लिक खड़ी हुई, चारों तरफ पब्लिक इस तरह खड़ी हुई है, सब शौक देख रहे हैं। कहाँ गया भाई? अभी पलट गया, पलट गया। क्यों हवा की वजह से कभी डोल रहा है? ये कबूतर ये टुकड़ा फट चुका था, कबूतर दोबारा फिर ये जाता हुआ कबूतर, हाँ हाँ हाँ, ये कबूतर फिर जा रहा है कबूतर, ये क्यों? हवा की वजह से हवा सारी घूम रही है। एक मिनट ऊपर से मनाएंगे, ऊपर से यहाँ से एक मिनट। ओ शाहरुख भाई, अच्छा अच्छा, दिख ही नहीं रहा उधर, गिनती में नहीं है। 2 कदम गया बहुत। ये उस्ताद अख्तर वाली छत, वो पब्लिक खड़ी है सारी, वो उस्ताद अख्तर वाली छत है जहाँ शकील भाई की हाँ शकील भाई की छत है, वो जहाँ पब्लिक सारी खड़ी हुई है। कबूतर ये आता हुआ, ये कबूतर ये आ गया। ये दोबारा फिर उठाया कबूतर को, खाली लगाई,
उस्ताद अख्तर ने फिर खाली लगाई और कबूतर ने दोबारा फिर वही मुंह बनाता हुआ कबूतर। अब ये कबूतर ने ये मूवमेंट पे आया कबूतर और ये कबूतर ये चला खाना हवा का खाना घूम रहा है। इस चक्कर के अंदर थोड़ी परेशानी हो रही है। ये कबूतर फिर चला, ये चला कबूतर, बिल्कुल सीधा गया कबूतर। कबूतर तो ये रहा 2 4 6 8 10 तो ये रहा है, 10 तो ये रहा है, हाँ ये रहा है। फिर रह गए 10 और कितने हैं? 11, एक के नीचे उड़ गया 11। कबूतर गया हुआ है, कुछ कबूतर रह गए हैं यहाँ पर। कबूतर गया हुआ है, 3 कबूतर छत पर रह गए। कबूतर अभी तक गया हुआ है। कितने कबूतर छूटे? कितने? 3 कबूतर की छूट है और यहाँ पर छत के ऊपर 4 कबूतर छत पे हैं। अरे राशिद भाई, आपको क्या लगता है कौन जीत सकता है? थोड़ा सा आपका इंटरव्यू ले जाएगा भाई राशिद भाई, इधर आओ जरा मेरा। तुमसे तो देखो जो भी है आ जाओ, तुम्हारी सख्त जरूरत है। आओ जरा भाई, आ जाओ भाई। तुम देते ना, मैं छुट्टी पाऊंगा। अब तू ऊपर आ हाजी, माइक मुझे देना। नहीं तुम्हारी मैं रखते बनवाऊंगा तुम्हारी इडियट है। ये मेरा दोस्त है बचपन का। अभी कराता हूँ। मैं उस्ताद शाहिद के बाद में यही करूँगा। अच्छा हमारे शाहरुख के आज तुम्हारा भांजा हमारा क्या आदिल हमारा जा रहे हैं। हाँ बता देता हूँ भाई, मैंने बताया हाथ रखने से चुराई खाने में आगे बढ़ता चला रही हम तो। तुम्हारी वीडियो में रखते बनाऊंगा तुम्हारे को इंटरव्यू बड़ा खतरनाक तुम बड़े खतरनाक तुम्हारी वीडियो बनाऊंगा। हमारी छत खुलेगी। अच्छा अभी देखते हैं। ऐसा हुआ राजू भाई आए हुए थे और 2-3 मज्जो जो आए हुए थे, क्या समझे भाई। तो ये कबूतर खुले और फाजिल वाला भी खुला। मैंने देखो ये बहनगढ़ मेरा बचपन का दोस्त है, फाजिल वालों को रोक दिया और जितनी पब्लिक थी भाई कबूतर का अभी तक पता नहीं है कबूतर कहाँ गया है। काफ़ी टाइम हो गया। हाँ कबूतर का पता नहीं है। हाँ निकाल दी जाएगी, पता कर लो। ये कितना होगा भाई कबूतर का पता नहीं है। कबूतर अभी तक कबूतर कहाँ गया है कहाँ नहीं गया ये नहीं पता। कबूतर गया सीधा था बिल्कुल, अभी तक कबूतर का पता नहीं है कबूतर गया है।
कुछ कबूतर भाई कितने मिनट हो गए? 4:40, 4 मिनट 40 सेकंड हो गए। ये कबूतर ही आ गया, जिधर से गया था कबूतर उधर से ही वापसी आया है। हाँ बस कुछ ये आया कबूतर। 5 तो छत पे है, 6 पहली छत 1 बजे की। 4 मिनट 40 सेकंड के अंदर कबूतर वापसी। बहुत खूबसूरती से सीधा गया, बस कुछ कबूतर 2 कबूतर यहाँ रह गए, 2-4 कबूतर इस वजह से कबूतर गया। बस कबूतर उड़ेगा दोबारा, फिर जाएगा, अभी टाइम है। हवा चली बहुत बढ़िया लहराती हुई और झोंके लग रहे हैं हवा के, और कबूतर ने फिर मूवमेंट बना लिया है और अपना कबूतर फिर चला। ये चला उस्ताद अख्तर है कबूतर। ये हवा ऐसी कह रही है इस बार अगर ये बैठ गया तो बहुत बढ़िया उड़ेगा। बहुत बढ़िया हाथ गया है, बहुत बड़ा सच्चा हाथ, बहुत बढ़िया हाथ। खलीफा शकील उस्ताद अख्तर की तालीम बहुत बढ़िया। उस्ताद अख्तर का कबूतर ये सीधा गया है, बिल्कुल सीधा जा रहा है, सीधा सच्चा हाथ जा रहे हैं। बहुत बढ़िया हाथ, बहुत अच्छा हाथ, बहुत बढ़िया, बहुत ही बढ़िया जैसा हाथ गया, सबसे बेहतरीन हाथ गया है ये वाला हाथ। इसी हाथ के अंदर हेर फेर है, समझ जाओ, आर पार वाली गेम। बाकी ऊपर वाला किसको इज्जत दिलाता है, ये तो ऊपर वाले के हाथ में है हार जीत। पर बाकी बहुत बढ़िया कबूतर गया है, बहुत अच्छा कबूतर गया है। टाइम का भी मसला है, वापस आने का टाइम भी देखा जाएगा। हाँ टाइमिंग, सब टाइमिंग देखिएगा ना, हाथ देखिएगी टाइमिंग देखिएगी। 27 से यहाँ से चला था। एक 29 हो गए। बहुत बढ़िया हाथ गया ये वाला हाथ बहुत अच्छा गया है। कबूतर क्या है कटते तो लिखे हैं आगे वाले, ये आप घूम गए। हाँ हाथ अच्छा गया है। कौन वो नहीं है, आ गया। टाइम तो हो गया ना, 1:29 हो रहा है। दिखा 1:30 बज गया जी, 1:30 हो गए। 1:30 हो गया, 1:30 का ये कबूतर ही आ गया। टाइम पूरा जी, टाइम पे आ गया। चलो कबूतर टाइम ख़त्म कबूतर का। बस छुट्टी। बस जी टाइम ख़त्म, 1:30 बज गया, आधा घंटा पूरा हुआ, कबूतर छत के ऊपर सारे, छुट्टी, बस छोड़ दो। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। तो फ्रेंड्स दूसरी छत का टाइम हो गया है, बस कुछ ही देर में कबूतर खुलेंगे, 2 बजे का टाइम है। ये देख लीजिए आप सामने छत और इसके ऊपर पब्लिक, नीचे जहाँ आपको येलो कलर की टी शर्ट में शर्ट में दिख रहे होंगे वहाँ से कबूतर खुलेंगे। बस 2 मिनट का टाइम है, मैं आपको इतने ही दिखा रहा हूँ। देखो जी ये छत है और ये उस्ताद चिरागुद्दीन कबूतर खुल रहे हैं, उस्ताद चिरागुद्दीन के कबूतर खुलते हुए। उस्ताद चिरागुद्दीन के शागिर्द भाई फाजिल के कबूतर कसाबपुरा, दौड़ 14 जनवरी 2020। और ये कबूतर खुल गए हैं, 111 कबूतर की दौड़ है। जैसे कि आपने पहले उस्ताद अख्तर के कबूतर देखे जो 1 बजे खुले थे, अब उसी तरीके से ये 2 बजे उस्ताद चिरागुद्दीन के शागिर्द के भाई फाजिल के कबूतर हैं। और उस्ताद अख्तर के यहाँ से उनके भाई शकील कबूतर उड़ा रहे थे, जो भाई शकील की छत्ती उस्ताद अख्तर कबूतर उड़ा रहे थे, अपने हाथ से कबूतर उड़ा रहे थे, जैसे कि आपने पहले भी वीडियो में हमारी देखा होगा।
और ये देखिए हम यहाँ पर जहाँ हैं यहाँ पे भी काफ़ी पब्लिक है, ना हम उस छत पे हैं ना इस छत पे, हम आपके बीच में ऐसे वीडियो हमने कवर करी है। और ये कबूतर निकल के चलता हुआ देख लीजिए, 111 कबूतर निकला है। थोड़ा गर्म होगा, देखते हैं क्या रहता है। वैसे मैं आपको ये भी बताना चाहूँगा, आपसे पूछना चाहूँगा कि आपको तो पता ही होगा क्योंकि हम एक दिन बाद वीडियो डालेंगे, तो अब तक आप तो काफ़ी लोगों को पता लग गया होगा कि कौन जीता है। फिर भी आपकी कवरेज की वीडियो आपको शो करना ज़रूरी है। आप वीडियो देखिए और पसंद आए तो लाइक कीजिए। देखिए कबूतर चला गया है, ये जा रहा है, दिख रहा है अभी। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें। हमारे चैनल को अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं करा है तो सब्सक्राइब ज़रूर करें। और वीडियो को लाइक करने से सिर्फ इतना होता है कि हमें आगे वीडियो बनाने के लिए आप लोगों का सपोर्ट जो है वो मिलता है। हमें लगता है कि आप लोगों को पसंद आ रही है तो हमें हौसला मिलता है आगे वीडियो बनाने के लिए। अब जनवरी में आपको काफ़ी वीडियो दिखाएंगे इंशाल्लाह, पूरी कोशिश है। और ये देखिए कबूतर आ गए थे और अब दोबारा उठाए गए हैं। देखो आधे घंटे कबूतर उड़ा है, तो हम आपको आधे घंटे बोर नहीं करेंगे। जो हमें सही लगेगा आप लोगों के लिए वही आपको दिखाएंगे, जो बेस्ट इनका परफॉर्मेंस थी। और ये देखिए कबूतर निकला और पब्लिक सभी देखती हुई और कबूतर चला, ये चला चला थोड़ा उल्टे हाथ की तरफ आ रहा है कबूतर और यहीं से ऐसे घुमाया गया। कबूतर का मुंह रखवाने की कोशिश और कबूतर ने मुंह डाल दिया है। कबूतर चल रहा है, उम्मीद करता हूँ आप लोग समझ रहे होंगे, दिख रहा होगा आपको। और ये देखिए आगे चीलों का झमगट्टा कैसा है, किधर गए कबूतर, ये वापस आ गया चीलों की वजह से। देखिए चीलें वहाँ पे आपको दिख रहे होंगे आगे कितनी चीलें, और यहाँ से इसको वापस पलटाना चाहिए। और ये कबूतर ने फिर मुँह डाला है और चीलों से बच के मुँह डाला है। देखिए चीलें वहाँ हैं तो चीलों से बच के कबूतर ने दूसरी पट्टी पकड़ के मुँह डाला है और ये कबूतर चलता हुआ। उम्मीद करता हूँ मेरी जो कमेंट्री आपको पसंद आएगी। अगर जो भी मेरी कमियाँ लगी आप प्लीज़ बताएं ज़रूर। ये देखिए चीलें कितनी थी इधर, तो कबूतर ने थोड़ा अपना पट्टी चेंज करके उस पट्टी पे गया है। समझदार कबूतर है भाई, ये जानवर बहुत समझदार है माशाल्लाह से। बस इस शौक़ को ख़राब करने वाले लोग, इस शौक़ को बदनाम करने वाले लोग जो हैं वो थोड़ा समझें और शौक़ को बढ़ावा देने में आगे आए, ना कि शौक़ को बदनाम करने में। शौक़ ऐसे हो कि हर कोई करना चाहे, इतना प्यार मोहब्बत से हो, लड़ाई झगड़े ना हो, ये सब चीज़ें। ये देखिए कबूतर वापस आता हुआ। जिन लोगों ने ये दौड़ नहीं देखी है, उनको रिजल्ट मालूम नहीं है, तो उनको भी अंदाज़ा हो ही गया होगा अब तक तो वीडियो हमारी देखने के बाद कि कौन जीतेगा। कबूतर को फिर मुँह रखवाने की कोशिश और इस बार पूरी पट्टी बना के कबूतर चलता हुआ। ये देखिए माशाल्लाह, ये आपको जूम करके दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ। अपनी तरफ से पूरी कोशिश करिए आपको अच्छे से अच्छा दिखाने की। बाकी आप लोग बताइए इसमें क्या कमियां हैं, क्या सही है, बाकी सब आप लोग हैं। हम तो सिर्फ बना सकते हैं, दिखा सकते हैं, फैसला आपके हाथ में है। बस ये सपोर्ट करेंगे तो आगे बनाने के लिए हौसला मिलेगा। कबूतर बहुत बढ़िया गया है, इस बार पट हो के गया है और अभी तो नहीं दिख रहा है कबूतर। जैसे ही हमें पता लगता है हम आपको बताएंगे और पूरी कोशिश है कवर करने की। ये हाथ में लगता है सही गया कबूतर। काफ़ी लोग हैं यहाँ पर भी। ये भाई आदिल की छत है, ये आदिल भाई देखिए, ये इनकी छत है। इनकी छत पे आए हुए हैं, इन्होंने इनवाइट करा था कि आप हमारी छत पर आके देखें कबूतर, क्योंकि वहाँ तो बहुत ही भीड़ है दोनों छतों पे।
काफ़ी लोग हैं यहाँ पर भी देखने आए हुए हैं। और ये कबूतर वापस आते हुए कबूतर को फिर एक बार भेजा गया है। ये देखिए जा रहे हैं कबूतर। मैं आपको पॉज करके दिखा रहा हूँ ताकि जो टाइम वेस्ट है वो आपका ना हो, कि वीडियो बहुत लंबी हो जाती है, फिर इसको अपलोड करने में भी टाइम लगता है। मैं आपको कम से कम टाइम में ज़्यादा से ज़्यादा कवर करने की कोशिश कर रहा हूँ। ये देखिए कबूतर अभी भी मुझे दिख रहा है वीडियो में और आपको भी दिख ही रहा होगा। ये देखिए अब गायब है, मुझे नहीं पता लग रहा कहाँ है। बाकी देखो कैमरा इतनी दूर तक तो कवर कर नहीं सकता, मेरा बहुत अच्छा कोई कैमरा नहीं है। जो भी है आप लोगों के लिए कोशिश करते हैं बनाने की, बस आप लोगों का सपोर्ट हमारे लिए काफ़ी है, इसके अलावा कुछ नहीं चाहिए भाई। बस आप लोग लाइक सब्सक्राइब करने में कंजूसी करते हैं तो रिक्वेस्ट करूँगा, इसके कोई पैसे नहीं लगते, फ्री है, तो आप सब्सक्राइब करके ज़रूर जाएँ। नीचे दिए गए लाल कलर के बटन को दबाएँ, सब्सक्राइब लिखा हुआ जिस पर, अगर वो लाल से पहले ही ग्रे है या फिर धुंधला है तो आपने उसे सब्सक्राइब कर रखा है पहले से, उसको बार बार ना दबाएं, सिर्फ जब तक वो लाल है जब तक आप उसको प्रेस करें, जब भी आप उसके प्रेस करें, नहीं तो बाकायदा आपका वो सब्सक्राइब्ड है हमारे, आप हमारी फैमिली में हमारे सब्सक्राइबर की लिस्ट में पहले से ही हैं। और ये कबूतर गायब है भी। जैसे ही मुझे दिखता है मैं आपको दिखाने की कोशिश करूँगा। बाकी बने रहिए भाइयों आप हमारे साथ। और ये कबूतर आते हुए देखिए ये आ गए, ये कबूतर आते हुए, और बस मैं एंड करता हूँ। आओ जी अदर भाई, लो जी अदर भाई, आओ जी, स्वागत करते हो हमारे अदर भाई बाबा जी। माशाल्लाह हमारा खलीफा है, इनका मैं डबल स्वागत कर रहा हूं। माशाल्लाह माशाल्लाह, तालियां भी बजा दो, कंजूसी ना करो। चलो जी बहुत बढ़िया।